استغفر الله ربي وعبده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الطاهرين المعصومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أما بعد فقال سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون. صلوات محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد. دعا رب الكائنات بصدق ذكر محمد وعلى محمد اس پر شہزاد علی شاہ جان منتظمین کی کاوش آپ دوستان کی شرکت اور روزگار کی بارگاہ عالی میں قبول منظور فرمائے. آل محمد کے ذکر کے صدقے میں پروردگار مومنین کے گھروں پر بھی رحمت اور برکتوں کا نزول فرمائے. سبھی کے رزق عزت دولت علم فہم شعور صحت میں برکت عطا فرمائے. سبھی کے شہر میں عزت پردے جامع مال کو محفوظ فرمائے. سوائے ہمیں آل محمد کے کوئی نمازانہ فرمائے. مومنین جہاں کو آپس میں اتفاق اتحاد پیار محبت خلوص و قوت مودت کی دولت عطا فرمائے. ہم سب کو سیرت محمد و آل محمد پڑھنے سمجھنے اپنی ذات اور گھرانے پہ نافذ کرنے میں توفیق عطا فرمائے. اس دین آل محمد کو اس عشق آل محمد کو اس مودت اور رضائے آل محمد کو تا صبح قیامت ہماری نسلوں میں جاری و ساری فرمائے. ہم سب کا خاتمہ بالحق بالخیر دین آل محمد پہ قرار فرمائے اور آخرت میں سبھی مرحومین سمیت ہم سب کو شفاعت محمد و آل محمد سے بہرمان فرمائے. ایک بابا سے بلند درود پڑھنے محمد و آل حضرت سامنے مجلس اعلیٰ مخصوص ہے سوئی میں شہدائے کربلا سے لہٰذا خراج تحسین پیش کرنا ہے ان باعظمت ہستیوں کا کہ جن کی یاد کے لیے ہم یہاں بیٹھے ہیں. وہ شہدا ہے اہل خدا کہ جن کے پاکیزہ خون کا یہ صدقہ ہے کہ یہ اسلام آج بھی قائم ہوتا ہے. شہدا ہے اہل خدا وہ اولیاء خدا ہیں کہ جن کی محنتوں کا ثمر آج آپ کو اور مجھے مل رہا ہے. کوئی انسان جو احسان فراموش نہ ہو وہ شہدائے کربلا کی قربانیوں کو نہیں بھول سکتا. عظمت شہادت آپ کے سامنے میں ایک معروف آیت 154 آیت 156 کی آیت ہے. یہ سورہ مبارکہ بقرہ کی آپ نے ہزار مرتبہ علماء سے سنی ہوگی مگر بات وہی ہے کہ انداز بیان رنگ بدل گیا ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں. اشارہ خداوندی ہے وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ مت کہو کہ وہ مردہ ہیں جو راہ خدا میں قتل ہو گئے. مردہ نہیں ہیں تو کیا ہیں؟ وہ زندہ ہیں. وَلَكِنْ لَا تَشْكُرُونَ ہاں مگر یہ کہ تمہیں شعور نہیں ہے. یہ ہمیں بے شعور ہونے کی ڈگری وہ دے رہا ہے جو ہمارے شعور کا بھی خالق ہے. جب خالق ہی ایک بات کر رہا ہے مینوفیکچرر لیبل ساتھ لگا دیتا ہے یہ میری پروڈکٹ یہ کر سکتی ہے اس کام کے لیے اسے استعمال مت کریں کیونکہ وہ اس کی اصل میں شامل ہی نہیں ہے. ایک بات تو طے ہے کیا ہیں شہدا کیا ان کی عظمت ہے کیا معاملات ہیں یہ ایک طرف. ایک بات طے ہے ہماری فکر کی وہ اوقات نہیں ہے کہ وہ ان کی عظمت کو درک کر سکے. توجہ فرمائیں یہ اللہ ایک شہید کی اہمیت پہ بات کر رہا ہے کہ انسان تیرا شعور نہیں ہے اور وہ جانتے ہیں میں پابند کر رہا ہوں منہ سے اسے پابند کر رہا ہوں
तूने बोलना नहीं है, तूने कहना नहीं है कि मुर्दा है मेरा शरीर, पर वो जानता है क्योंकि वो हमारी फिक्र का खालिक है। उसे पता है कि ये मुंह से बोले या ना बोले, जहन से तो यही सोचेगा कि है तो मुर्दा ही है। हिलाओ तो हिलता नहीं, बुलाओ बोलता नहीं, अगर आवाज़ तो रिस्पॉन्ड नहीं करता, मानेगा जरूर। हाँ, मैंने छुटे पाबंद कर दिया, मुंह बंद रखेगा। लिहाजा आले इमरान के 69वीं आयत में उसने फरमाया, वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अम्वात, खबरदार गुमान भी नहीं करना के मुर्दा, बल्कि वो जिंदा हैं, रब्बहुम युर्ज़िकून, वो अपने रब से रिज़्क पाते हैं। यानी वो देखे इसे फिक्र का खालिक है ना, उसे पता है मैं इसे बोलने पे पाबंद लगा रहा हूँ, ये सोचेगा, उसे पता है कि बेईमान अंदर सोचेगा ये, उसने कहा खबरदार तूने सोचना भी नहीं। ये अल्लाह किसकी बात कर रहा है? पहला जुमला पूरी तवज्जो, ये एक शहीद की बात हो रही है। क्यों ना लगे फतवे आज़ादारी पे, क्यों दुनिया को हुसैन समझ आए, जब अल्लाह ने बता दिया इसकी फिक्र की ये औकात नहीं है कि इसमें एक इन शहीद की अजमत समा सके, सोचे सैयदुल शहदा की इज्जत और अजमत क्या है। जो फिक्र इंसानी एक शहीद की अजमत दर करने से फासिल है, वो सैयद शहदा की अजमत को कहाँ जानेगी। तो हजूर परवरदिगार ने फरमाया, चले एक बात तो तय हो गई, ये कुरान चूँकि हक है और कुरान ने आपकी और मेरी फिक्र पर पाबंदी लगा दी है कि ये तुम्हें शऊर नहीं है, तो इसका मतलब है कि हजूर कोई ऐसा तसव्वुर हयात शहीद है जो आपके मेरे तसव्वुर से भी बाला था। आपकी मेरी कोई हया तो मौत का एक कोई पैमाना है जो आपकी मेरी अकल से मावरा है। हम ये समझते हैं जो बुलाने पे बोले, जो जिसे हिलाएं तो वो रिस्पॉन्ड करे, आवाज़ दें पुकारे तो आ जाए, तो ये ज़िंदगी की अलामतें हैं, और अगर ये नहीं हो रहा तो मुर्दगी की अलामत है। अब बाज़ार टुकड़े भी हो सकते हैं, बाज़ार लोगों में गलतियाँ है, फिर परवरदिगार फरमा रहा है तू इसे बुला नहीं बोलता, मुर्दा नहीं समझना, तो इसे छेड़ के रिस्पॉन्ड नहीं करता, खबरदार मुर्दा नहीं समझना, चाहे टुकड़ों पर बटा, खबरदार मुर्दा नहीं समझना। इसका मतलब है हमारा तो शऊर मौत कुरान से मुताबिकत ही नहीं रखता। तो जब शऊर मौत में मसला है तो शायद शऊर हयात में भी मसला होगा। अच्छा, मैं अपनी तालिबाना सी बात नहीं करूँ, हज़रत अल्लामा अली नकी नक़्क़न मरहूम, अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, खुदा की कसम। अच्छा ना, बाज़ तफसीरें ना ऐसी होती हैं बाज़ शख्सियात के साथ कि उनको अल्लाह ने वो अता कर दिया कि अब आप बाकी सब को जितना मर्जी पढ़ने को लुत्फ ही नहीं आता। आए मवद्दत पे जो अज़हर हसन ज़ैनी साहब क़िबला फरमा गए, आप पढ़ने जाके हज़ारों तफसीरें आपको वो लुत्फ ही नहीं आना। जो आए तकहीर पर नक़्क़न साहब ने कमाल कर दिया, वो आपको किसी और तफसीर पर नहीं मिलेगा। यानी ये कमाल होता है बाज़ हस्ती को अल्लाह बाज़ चीज़ें अता कर देता, ये भी उसकी अता है कि वो बाज़ मामला में ऐसा फहम अता कर। उन्होंने यहाँ एक दो छोटी छोटी आयतों पर कमाल कर दिया, पेश मैं अपने अंदाज से करूँगा, थीम उनका है, मैं आपके सामने अमानत तमर्ज कर रहा हूँ। वो फरमाते हैं एक बात तो तय है कि हयात और मौत का कोई तसव्वुर ऐसा है जो आपकी और मेरी फिक्र से पा लाता है। देखिए मैं उसने एक आयत आपको हदीया कर दिया, ये अल्लज़ीन आमनू उस्तजीबु लिल्लाहि वल रसूल इज़ा दाअकुम लिमा युहयीकुम, ऐ अहले ईमान पढ़ लो अल्लाह और उसके रसूल की आवाज़ पे जब वो तुम्हें पुकारे, क्योंकि उसी में तुम्हारी हयात है। समझो है जी, यानी नबी को छोड़ना मुर्दगी है, नबी की आवाज़ पर पलटना हयात है। अब ये परवरदिगार बज़ाहिर किन से मुखातब है, मुर्दों से नहीं, जिंदों से। आपकी और मेरी तारीफ़ पे जो जिंदा हैं, जो आपकी और मेरी तारीफ़ पे जिंदा, उन्हें मुखातिब करके कह रहा है नबी बुला रहा है पलट, क्योंकि उसमें ज़िंदगी है। चले बाकी माना तो एक तरफ रखें, एक बात तो तय है नबी को छोड़ के चले जाना उस दिन होने की नहीं, मुर्दा होने की दलील है। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
इसका मतलब है हयात तो मौत के कोई माना और मफाहीम हैं जो जाहिर से हट के भी हो सके। अब देखें उन्होंने जो कमाल किया, मैं अल्फाज, मेरे अल्फाज का इंतखाब और चुनाव मेरा है, थीम है उन पर यहयुल अर्द बाद मौत। कुरान की देखें इस तीन चार लफ्ज़ों से वो कितना बड़ा उन्होंने आपके सामने अशकाल खत्म कर दिया। परवरदिगार ने फरमाया वो जिंदा करता है, खालिक जिंदा करता है जमीन को बाद मुर्दा हो जाए। इसका मतलब है जमीन भी मुर्दा होती है, जमीन भी जिंदा होती है। तो जो फरमा रहे मेरे सीने में दम नहीं है, जितनी मैं मोहब्बत से पढ़ूं, मगर आपने बात की अहमियत और वजन को देखना। परवरदिगार फरमा रहा है वो जिंदा करता है जमीन को बाद मुर्दा हो जाने में। इसका मतलब है कोई हयात और मौत का तसव्वुर है जो आम चीज़ों से हट कर भी है। इसका मतलब है जमीन भी मुर्दा होती है और जमीन भी जिंदा होती है। अच्छा, आप चूँकि बैठी जरखेज़ तरीन इलाके में हुए हैं, आपसे बेहतर कौन जानता है, पंजाब की सरजमीन पे हैं, आपको अच्छी तरह पता है कि जाके ज़मींदारों से, ज़रात करने वालों से पूछ रहे हैं मुर्दा ज़मीन किसे कहते हैं। वो कहें वो सेम और थोड़ ज़्यादा ज़मीन, नमक वाली ज़मीन। असल में क्या है, वो ज़मीन जो आगे हयात का सिलसिला जारी ना रख सके। जुमला बदल देता हूँ, वो जमीन जो आगे जिंदगी बख्शने से कासिर हो। तो है होता क्या, आप उस मुर्दा जमीन पे बीज डालें, पानी डालें, खादें डालें, जो कर लें उसमें कुछ नहीं कर। खाली क्या करता है, वो कहता है मैं जिंदा करता हूँ जमीन को बाद मुर्दा होने के। वो करता क्या है, वो उसके ऊपर पानी बरसाता, वो उसके ऊपर आब हयात बरसाता, सूरज की किरणें उस पर मखसूस अंदाज में पड़ती हैं, उसकी ज़र्फ़ियत में तब्दीली आती है, उसकी ज़र्फ़ियत बदलना शुरू होती है, उसका सेम और थोड़पन खत्म होना। जैसे ही पहला पौधा जमीन के सीने को चीर के उससे बाहर आता है, वो इतना सा पौधा है मगर खालिक लुत्फ लेकर कहता है मैं जिंदा करता हूँ जमीन को बाद मुर्दा होता अल्लाह। यानी वो मुर्दा थी मगर अब नहीं मुर्दा कहा जा सकता। क्यों, अब अल्लाह ने उसको इस काबिल बनाया है कि उसने आगे जिंदगी को बख्श दिया। तवज्जो फरमा रहे थे जब तक उसमें ये सलाहियत नहीं थी कि उससे ज़िंदगी आगे बढ़ सके, आगे ज़िंदगी को वो ज़िंदगी, तब तक वो मुर्दा था। जैसे ही उसमें ये सलाहियत आई अब वो जिंदा। और जो फरमा रहे यहीं से पता चल जाता है खाली की नज़र में हयात तो मौत का फलसफा क्या है। तवज्जो फरमा रहे, अच्छा ये ज़मीन क्या है, ये जमादात है, ऐसे ही है, इस पर जो पौधा उगा वो क्या है, नबातात, फिर आगे क्या हैं, हैवानात, फिर क्या हैं, इंसानात, ऐसे ही है ना जी, यही सिलसिला है ना। अब प्रॉब्लम यह है जब तक वो जमादार थी और आगे अपने से आला नौ नबातात के काम नहीं आई थी तब तक मुर्दा थी। फिक्र अफराद में बात तो ज़्यादा हो नहीं सकता। तवज्जो है जी, जैसे ही वो, क्योंकि जमादात से आला नबातात, नबातात से आला हैवानात, हैवानात से आला इंसानात, तो जैसे ही वो आला नौ के काम आई, खबरदार उसे मुर्दा ना समझना, अल्लाह ने उसे हयात बख्श दी है। मगर कमाल ये है कि इसकी खातिर उसे कोई कुर्बानी देनी पड़ी ना। क्या हुआ, जमीन के अंदर होते हैं मिनरल्स, इतने जवान बैठे बड़े अच्छे से समझ रहे, नमकियात, यही तर्जुमा बनता है मिनरल्स, वो नमकियात होता कि आपने और मैंने डाला बीज, अब वो बीज करेगा तो वो नमकियात उसके साथ क्या करेंगे, वो नमकियात अपना आप फना करेंगे, खुद मिट जाएंगे, मगर उस बीज को जिंदगी अदा करेंगे, खुद फना होंगे। अच्छा, जब तक उनमें ये सलाहियत नहीं थी कि खुद को आला नौ की खातिर फना कर सकें, तब मुर्दा थे।
जब खुद को मिटाया, खुद को खत्म किया, मगर आला नौ के काम आ गए। खुदा कहता है मैं जिंदा करता हूँ जमीन को, वो मिनरल्स खुद फना हो गए मगर तब भी जिंदा हैं, क्योंकि आला नौ के काम आ गए। तो हयात का माना है खुद को फना कर देना आला की खातिर। अगर बात पहुंच रही हो मैंने इनकार, समझो फरमा रहे दोस्तों मेरे साथ साथ सफर करना। अब ठीक है जनाब, वो जमीन में मिनरल्स ने खुद को फना किया, वो नबातात के काम आ गए, आला नौ के काम आ गए, खुद फना हुए मगर जिंदा हैं। अब वो पौधा उगाया, अब पौधे के भी दो मुस्तकबिल हैं, या तो कहीं गल सड़ के यूं ही बेकार में ख़त्म हो जाएगा, या आगे बढ़ के कोई हैवान उसको अपना रिज़्क़ के बदन बना लेगा। अब क्या ये दोनों बराबर हैसियतों में है? नहीं, वो जो गल सड़ के ख़त्म हुआ वो अदम की वादियों में चला गया, वो फना हो गया, मगर वो जो आला नौ के काम आया वो बज़ाहिर मिटा मगर आला के काम आया, ज़ाया नहीं हुआ। तवज्जो है जी, उसने सिलसिला हयात को जारी रखा। अब पहले जो कुछ उधर ज़मीन में था, अब वो तनों में आ गया, वो तासीर पत्तों में आ गई, वो टहनियों में आ गई। अब उसे खाया हैवान ने, वो जो कुछ टहनियों में था, पत्तों में था, अब वो लहू बन के हैवान की रगों में दौड़ रहा। अब उस हैवान के भी दो मुस्तकबिल हैं, वो है जो रोड किनारे नहीं पड़ा होगा, आदम की वादियों में ज़ाया हो जाएगा, मगर एक वो भी है जिसके जिस्म का टुकड़ा भी आप बाजार से खरीद कर लाएंगे, या आप उसे खुदा के नाम पर ज़िबह करेंगे, वो आपका रिज़्क़ के बदन बन जाएगा। अब एक वो है जो गल सड़ रहा है, एक वो है जो आपका रिज़्क़ के बदन, क्या दोनों एक से ठहरे? नहीं, वो आदम की वादियों में मुर्दा वो है जो आला के काम नहीं आया। मेरे साथ साथ सफर कर रहे हैं दोस्तों के, नहीं जाया वो है जो आला के काम नहीं आ रहा, जो आला के काम है, बज़ाहिर कट गया, बज़ाहिर ख़त्म हुआ, पर उसने सिलसिला हयात नौ को रुकने नहीं दिया, सिलसिला जारी रहा, वो आला के काम आया, बज़ाहिर ख़त्म हो गया मगर आला के काम आया, लिहाजा वो जिंदा है। तवज्जो फरमाने, तो अब हर स्टेज पे मुर्दा और जिंदा की तारीफ क्या हुई? मुर्दा वो है जो आला के काम ना आ सके, गल सड़ के फना हो जाए, और वो जो खुद बेशक कट जाए मगर आला के काम आ जाए, वो कट के भी जिंदा है। जब ये सिलसिला जारी रहा, इंसान तक मामला पहुंचा, तो अब दो ही मुस्तकबिल हैं, एक वो जो यूं ही हराम मौत मरा और गल सड़ के फना हो गया, और एक वो है जो बज़ाहिर खून में टुकड़े हो रहा है मगर खुद कट के आला के काम आ रहा है। खुदा फरमाया खबरदार, मुर्दा ना कहना वो जिंदा। दोस्तों खबरदार, उसे मुर्दा ना तसव्वुर करना, वो आला के काम आ गया। देखिए हर स्टेज वक्त मेरे पास बड़ा मुख्तसर है, मगर मैं कम तरीन वक्त में भी इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि आप हजरात की जो ये मेहनत है आज की सदी हुई, आप कुछ यहाँ से लेकर जाए। हजूर कमाल ये देखिएगा, अल्लाह ने हर स्टेज पे दो दो किस्म के हैं ना, एक वो जो बेकार आला के काम नहीं आए, एक वो है जो खुद को बेशक के फना कर रहा, बज़ाहिर मगर मिट के आला नौ के काम आ रहा है। तो अल्लाह ने हर स्टेज पे प्रोटोकॉल ही डिफरेंट कर दिया। आप जाएं सैमो थोड़ ज़्यादा ज़मीन की कीमत उठा कर देखें और सरखेज ज़मीन की कीमत देखें। मैं लफ्ज़ बदल दूँ, जो आला नौ के काम ना आए वो सस्ती, वो घटिया, जो आला के काम आए उसका टुकड़ा भी महंगा। तवज्जो है, क्यों फ़र्क, क्यों अर्जिश में फ़र्क क्यों आया? क्योंकि ये आला के काम आ रही है। अगली स्टेज पर जाइए, पौधा एक वो भी है, आप खुद उखाड़ के बाहर कूड़े में फेंक रहे हैं, तवज्जो है जी, एक वो भी है जो आप ला के घर में लगा रहे हैं। क्यों? एक वो है जो आला के काम नहीं आ रहा, एक आला जो आला के काम आ रहा है, जिस स्टेज में जो आला के काम आएगा वो ज़्यादा कीमती है। आगे बढ़ जाए हैवान आगे, एक वो है जिसे आप होश करके भगा रहे हैं, एक वो है जिसका जिस्म का इतना सब टुकड़ा भी कीमत दे के घर ला के पका के खा रहे हैं।
तो हर जगह फर्क पड़ रहा है, वो कीमती है जो आला के काम आ रहा है। तवज्जो फरमा रहे हैं, लिहाजा परवरदिगार ने भी प्रोटोकॉल बदल के रख दिया। फरमाया बज़ाहिर दोनों मुर्दा लग रहे होंगे, पर खबरदार अपने नजस मुर्दे मेरे शहीदों के पास ना लाना, उन्हें गुसल दो, उन्हें कफन दो, फिर खाक के सपुर्द करो। इसे ना गुसल देने की जरूरत है ना कफन देने की जरूरत, ये आला के काम आया है, ये पाक फरमाए ये शहीद रहा है खुदा है, ये शहीद रहा है खुदा है, ये पाक है। मगर कमाल ये देख, अच्छा खालिद तू बात शहीद की कर रहा था, तो परवरदिगार तू वाज़े कह दे मेरे शहीदों को मुर्दा ना करो। परवरदिगार फरमा रहे खबरदार मुर्दा ना करो उन्हें जो मेरी राह में कत्ल हो जाए, फी सबीलिल्लाह है परवरदिगार जो मेरी राह में कत्ल हो जाए। जब बात सारी उम्मत को पता है ये दोनों आयते शहीदों बारे में, तवज्जो फरमा रहे दोस्तों, सारी उम्मत जानती है, जुमला बड़ा लतीफ है अगर मैं पहुंचा सकूं तो, सारी उम्मत जानती है दोनों आयते शहीदों बारे हैं, तो या अल्लाह तू खुद ही कहते मेरे शहीद को मुर्दा ना कहो। फरमा रहा नहीं नहीं, जो मेरी राह में कत्ल हो जाए उसे, मैं कहा या अल्लाह क्या वजह है तूने लफ्ज शहीद क्यों इस्तेमाल नहीं किया? कोई भाई नहीं, परवरदिगार फरमाए मैं लफ्ज शहीद तो इस्तेमाल कर लूँ मगर हर कोई अपना अपना मुर्दा उठा के ले आएगा, हर कोई अपनी अपनी तारीफ का मुर्दा ले आए। मैं जुमला बदल देता हूँ, जब मेरे शहीदों के दिन आएंगे हर किसी को अपना अपना मुर्दा नजर आ जाएगा। मैं इसीलिए बता रहा हूँ जो मेरी राह में मारा जाए, कुछ ये के मुलाजिम को तनख्वाह ना दे पे मारे जाना, कुछ ये के सारा दीन बचा के मारो। तवज्जो फरमा रहे हैं दोस्तों, जो मेरी राह में यानी तायुन शहादत अंदाजे कत्ल से नहीं उस राह पे होगा जिस पे जान गई। मैंने बड़ी बात अर्ज किया दोस्तों, तो जो फरमा रहे जी अंदाजे कत्ल नहीं बताएगा कि शहीद है, राह कौन सी थी। जो है याद रखें या इस बात को, कब मरना है खुदा की मर्जी, किस जगह मरना है खुदा की मर्जी, किस लम्हे मरना है खुदा की, किस अंदाज में मरना है खुदा की मर्जी, किस राह में मरना है मोमिन की मर्जी। जो है वो कहता है याद रख जो मेरी राह पे जाएगा, कैसे फर्क पता लगेगा। या अल्लाह हर कोई अपने अपने मुर्दे लेकर आ जाता है, हर किसी के शहीद हैं, अपने अपने शहीद हैं, कैसे पता चलेगा। हाँ एक बात समझ में आई, कम अज़ कम हम धोखा खा सकते हैं, मरने वाले को खुद तो पता है मैं क्या कर रहा था। तब जो है जी और छोड़ने में मुख्तसर वक्त में सिर्फ फार्मूला याद कर सकता हूँ, मैं फार्मूला लेकर जा रहा हूँ अगर पता करना है ना कि किस किस्म की मौत आ रही है, बाकी छोड़े जिंदगी भर क्या किया। आखिरी जुमलों पे गौर कर लीजिएगा, पता चल जाएगा कौन अदम की वादियों में फना हो रहा है, कौन आला की खातिर कुर्बान हो रहा है। आखिरी जुमले बता देंगे, कुजा ये कह के मर जाना काश मुझे मेरी माँ ने जनाई ना होता, काश मैं बकरी की मींग ने होता, और कुजा ये के फुस तो वाला बिल पावा। शहादत में अजमत हुई है, कितनी अजमत होगी कि शहीद को पुकारना कैसे है ये भी खुदा तायुन करे। वो हमारे ऊपर नहीं छोड़ता, खबरदार बोलना भी नहीं, खबरदार सोचना भी नहीं। कितना प्रोटोकॉल है शहीद का, क्या अजमत है शहीद की। तवज्जो है जी, शहीद बारे सोचने पे भी बोलने पे भी बहरे बैठे हुए तो तवज्जो फरमा रहे हैं जी।
अच्छा कमाल यह है, एक प्रॉब्लम हो गई दोस्तों, बड़ी संदिग्ध हो गई। इस्लाम ने हर वो शय जिसमें अजमत रखी है ना, वो मेरे और आपके लिए मोमिन के लिए अचीवेबल है, काबिले हुसूल है। नमाजी की कितनी इज्जत है कि नहीं, मस्जिद में बैठते हैं है कि नहीं, कयामत के दिन का सबसे पहला सवाल नमाज। मैं पता नहीं क्या कुछ दिखा रहा हूँ, ये देखो मैंने ये भी किया, मैंने वो भी किया, उन्होंने कहा अच्छा भाई देख लेंगे, शनाख्ती कार्ड तो दे जो है जी। मैं कहूँ नहीं, देखिए मैं ट्रक लेकर आया हूँ सामान, देखिए मैंने क्या वो देखे इतना कुछ, ये राह खुदा में ये कुछ किया, वो कुछ कराया, ये कुछ कराया, वो कहेंगे साहब सब कुछ देख लेंगे, शनाख्ती कार्ड, वो शनाख्ती कार्ड नमाज है, अगर ये है थोड़े रक्षा भी हुआ तो कबूल हो जाएगा, अगर शनाख्ती कार्ड नहीं है तो ट्रक भी बाहर खड़े रहते हैं। तो फरमा रहे थे नमाज शनाख्ती कार्ड है का ये कबूल, तो क्या बड़ी प्रॉब्लम है, मुझे कोई मौत तो वाक्य नहीं हो जानी, फजर का टाइम आए वो टूटी में पानी आ रहा है, वजू करूँ इधर खड़े हो, इतने में मैं नमाजी हो गया, मुझे कौन सा कोई पहाड़ चढ़ के नीचे उतरना था। तो वजह फरमा रहे हैं जी काबिल हसूल हुआ कि समझ में आता है काम में अजमत है वो मेरे लिए काबिल हसूल है। रोज़ादार की इज्जत है कि नहीं, वक्त बड़ा मुख्तसर मेरा साथ देना, पर मैं उस बदबू भी जो आए वो अल्लाह को पसंद है, ऐसा हुआ कि नहीं जी। और नौ कुंफी है इबादत, उसका सो जाना भी इबादत है, अनफास कुंफी है तस्वीर, तुम सांस भी लो तो इबादत है, क्या अजमत है। तो क्या बड़ी बात है, कोई उसके लिए कश्मीर का सफ़र तो नहीं करना, फजर के वक्त खाना पीना छोड़ दें, दो चार एहतियात हैं, मगरिब के वक्त शुरू हो जाए, डांस हासिल कर लिया, तवज्जो फरमा रहे हैं जी। कोई जाके मुझे फलस्तीनी आज़ाद करवाना रोज़ादार होने के लिए, बहुत आसान है, काबिल हुसूल है। इसी तरह उसने कहा अल्लाह हो जो है मुत्तकी, अल्लाह साहिबान तकवा से मोहब्बत करता है, क्या बड़ी बात है। मुझे कोई चढ़ा दे अफगानिस्तान पे नहीं जाना, सादा सा मसला, जब गुनाह सामने आएगा मैंने इनकार कर दिया, अल्लाह ताला मुझे मुत्तकी होने का दर्जा। यानी हर वो शय जो इस्लाम में इज्जत देती है ना, वो मोमिन के लिए काबिल हुसूल है। अल्लाह करे मैं मुख्तसर वक्त में समझा दूँ, होना तो ये चाहिए था मेरे पास बहुत वक्त होता, मगर मुझे बड़ा दूर का सफ़र करना है, मगर हुजूर मैं बात समझा कर जाऊँगा। प्रॉब्लम हो गई, शहादत में अजमत है कि नहीं, वाज़े सबको, एक प्रॉब्लम है, शहीद होने के लिए एक अदद कातिल भी तो चाहिए, अल्लाह जाने बात पहुँची कि नहीं पहुँची, तवज्जो है, ये टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई भाई। हर वो शय जिसमें अजमत रखी थी वो आपके और मेरे लिए काबिल हुसूल थी, यहाँ आकर प्रॉब्लम हो गई, अजमत है मगर एक अदद कातिल भी तो चाहिए, और अगर खुद कोशिश की तो खुद ब खुद खुशी, वो बजाय अजर मिलने के उल्टा सजा, या अल्लाह ये क्या बात हुई। साथ ही सी सवाल करने जा रहा हूँ, जहनों में सोचिएगा, ये कैसी अजमत है जो मोमिन नहीं कातिल के हाथ है। अल्लाह जाने मेरी बात पहुंच रही है दोस्तों को, तवज्जो फरमाने, ये हो कैसे सकता है, अजमत मगर जालिम की बंदूक में लोड हुई हुई, उसकी मर्जी, ये कोई बात हो, तवज्जो फरमाने जी भाई, हर अजमत मेरे लिए काबिल हुसूल थी, बात समझ में आती है, अच्छा काम है, अच्छी चीज है, साहिब इज्जत बनाती है, तो मोमिन के हाथ होनी चाहिए, ये कैसी इज्जत है जो जालिम में आता, काश मेरे पास वक्त होता। ओहद में ना जब आया ना वो अमर इब्ने अब्दुल दूसरी तरफ, तो आप जानते हैं वो बुखारी शरीफ में जाकर देख लीजिएगा, तो साहबा फरमाते हैं हमारे सरों पर परिंदे बैठे हुए, महसूस ऐसे ही होता था, यानी सख्त सकता था सबको, उसकी दहशत ही इतनी थी। उसने एक बड़ा जुमला कहा, खुदा की कसम अली के दुश्मन भी पहचानने वाले होते, अगर अमर इब्ने अब्दुल कलमा पढ़ लेता ना तो बड़े बड़े फिर बड़े ना रहते, वो इतना साहिब सलामियत था। उसने जुमला कहा बड़ा कमाल है, उसने कहा मुसलमानों मैंने सुना है तुम्हारे नबी ने कहा है जो आकर काफिर से लड़े अगर उसे मार के पलट जाए तो गाजी जन्नत, और अगर वो मारा जाए काफिर के हाथ से शहीद जन्नत। आओ मुसलमानों मेरी तलवार के खम में तुम्हारी जन्नत पे ना है, खुदा की कसम क्या जुमला उसने कहा। और इस पर मैं एक सादा सा जुमला अर्ज करता हूँ, कैसा कातिल है जन्नत बांट रहा, काफिर हो के जन्नत बांट रहा, तो वजह फरमा रहे हैं जी।
हजूर के मान अल्लाह जाने अली क्या होगा, अली के तो सामने वाला भी जन्नत में बैठ रहा है। तो फरमाया अच्छा ये क्या ये बात समझ आती है आपको, वाकई ये हकीकत हुई, इसका मतलब वाकई उसके हाथ में जन्नत है? नहीं, ये बात काबिल समझ नहीं है, ये बात नहीं काबिल फहम नहीं है। अगर अजमत है तो मोमिन के हाथ होनी चाहिए। ये क्या कि मैं तो आमादा हूँ, कातिल ही नहीं मिला, इज्जत ही नहीं मिली। अच्छा अगर कभी तो सामना हो भी गया खुशकिस्मती से, वही बदबख्त अनाड़ी निकला, उसका निशाना मिस हुआ, मेरी अजमत मिस हो गया। तो फरमा रहे दोस्तों क्या ये बात समझ आती है? तो क्यों नहीं बनती, सेंस नहीं बनती। तो जब हमारी अकल तस्लीम ही नहीं कर रही तो कैसे मुमकिन है उसके हाथ में, और वो अजमत ही कैसी जो बदबख्त का खुदा हाथ में दे दे। हजूर नहीं हो सकता, आप समझे उसने क्यों कहा, फी सबीलिल्लाही, जो मेरी राह पे जाएगा। इसका मतलब है शहीद कौन है कौन नहीं है ये कातिल तय नहीं करेगा, राह तय करेगी। मसला ही हल कर, हमें ये मफहूम बिल्कुल समझ ना आता, पर रसूल ने हमारे लिए आसानी फरमा दी कि मत अपने जहनों को इधर उधर करो। मम्मा था अला हुबे आले मोहम्मद, माँ था शहीदा, तुम्हें राह जाननी है मैं बता रहा हूँ, मरो जैसे भी, चाहे ब्लड प्रेशर हो चाहे शुगर हो, मगर मरना मेरी आल की हुब पे, जब उस पर जाओगे तो शहीद देगा। अल्लाह की राह तय करेगी। दोस्तों सादी सी बात, मैं क्या तालिबे मानव जिम्मेदारी है, ऐसे में बात खत्म नहीं कर सकता, मगर ये बात समझ के उठिएगा। अगर वाकई हम कोई ऐसी जिंदगी गुजार कर हुए जहां हमारे वाजिबी अदा नहीं हो रहे, वो अल्लाह की राह है। अगर ऐसे में सांस की गोली टूट गई, अगर हम कुछ हराम की तरफ गए हुए थे, हराम कमाने गए हुए थे, सांस की डोरी टूट गई तो अल्लाह की राह हो गई। रिश्वत वाली जिंदगी के अंदर अगर मौत आ गई तो वो राह खुदा हो गई। बहन का माल मारा हुआ, भाई का हक मारा हुआ, कर्जा लेके हड़प करके हुए, ऐसे में सांस टूट गई, अल्लाह की राह हो गई। तो जो फरमा रहे हैं तो याद रखें, अल्लाह की राह तायुन करेगी कौन खर्क होने जा रहा है, कौन अमर होने जा रहा है। तो मुख्तसर वक्त में मैं इससे ज़्यादा वाजह नहीं कर सकता, मोमिनीन वाली का फिक्र है, खुद ही इस बात को समझेंगे। जायज़ा लें अपनी ज़िंदगी का, कब मरना है अल्लाह की मर्ज़ी, कहाँ अल्लाह की मर्ज़ी, कैसे अल्लाह की मर्ज़ी, किस राह में, वो मोमिन की मर्ज़ी। अल्लाह ने ये इख्तियार आपको दिया है, आप अपना इख्तियार ठीक से इस्तेमाल करें, मौत आके भी आपको मार नहीं पाएगी। अगर वो खुद गर व खुद नगर व खुद गिर खुदी, ये भी मुमकिन है कि तुम मौत से भी मर ना सके। मौत मोमिन को मारने के लिए नहीं आती, उससे हयात नौ देने आती है, उसे एक नया सिलसिला बख्शने आती है। बस राह राह खुदा की होनी चाहिए। अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा लो दोस्तों, जवानों खौर करो, खुदा की मांग भी रहे हो कि नहीं, अपने रास्ते का तायुन करो। खुदाए आले मोहम्मद की कसम, मैंने भी पिछले दिनों सिर्फ इस अशरे के अंदर जवानों के जनाजे देखे, लिहाजा याद रखना, किसी गलत फहमी में ना रखना, न जाने किस गली में ज़िंदगी की शाम हो जाए। 12 मुहर्रम है दोस्तों, कहते हैं आग दो तरीकों से बुझती है, जब आग लग जाए ना तो दो ही तरीकों से बुझती है, या कोई बुझाए या जब उसे जलाने के लिए मिले कुछ। वो जो असर आशूर शाम गरीबा में आग लगी तो किसी ने बुझाई नहीं, जब मिला कुछ नहीं ना अली और बतूल की बेटियों का जलाने के लिए, वो आग खुद ब खुद बुझ गए। बस दोस्तों अगला दिन चढ़ा 11 मुहर्रम, नजर से लाशें लहीनों में अपने दफनाए और वक्त असर ढोल पे चोट पड़ गई। ढोल पे चोट नहीं पड़ी, अली और बतूल के दिलों पे चोट पड़ गई। अली और बतूल की बेटियां काम कर रह गई, होता क्या है शिमर लहीन कुछ रस्सियां लेकर आ गया। मैं क्या ही आपसे अर्ज करूँ, साहिब नूर ईमान की रिवायत है, वो कहते हैं जब चंगे नहरवान तमाम हुई, पैगंबर ने फरमाया था या अली 10 से ज़्यादा आपके शहीद नहीं होंगे, 10 से ज़्यादा उन लहीनों के बचेंगे नहीं। वो जो चंद 7-8 कैदी जिंदान में थे ना,
जिंदान के बाहर से मौला हुसैन गुजरे। मौला हुसैन ने एक कैदी देखा जिसके हाथों में रस्सियाँ बंधी हुई हैं और वो तकलीफ से तड़हा रहा है। मेरा मौला सीधा मौला अमीर के पास आया और कहा, बाबा इजाज़त है मैं उस कैदी की रस्सियाँ खोल दूँ? इमाम की आंखों से आंसू गिरने लगे। इमाम ने फकत एक सवाल किया, फरमाया, पता है ना हुसैन वो कौन है? कहा, बाबा मैं जानता हूँ वो शिमरे से जोशन है। कहा, जा हुसैन फिर खुद ही खोल दे। एक मरतबा इमाम हुसैन आए, जिंदान में आए, इमाम रस्सियाँ खोलते जा रहे हैं, आंखों से आंसू गिरते चले जा रहे हैं। उसने कहा, अलीजादे नबी के बेटे रहम भी करते हो रोते भी हो? फरमाया, रहम इसलिए कह रहा हूँ ना अहले बैत नबूवा, मगर रो इसलिए रहा हूँ एक वक्त आएगा मेरी बहन तुझे खुदा और रसूल के पास, तब तू हया नहीं करेगा। वो पाँव में गिर गया, कैसे हो सकता है अपना रसूल अल्लाह, मगर 11 मुहर्रम को दुनिया ने देखा। अली और बतूल की बेटियों के हाथ पसे गर्दन बांध दिया। अल्लाह जाने सैयदे सज्जाद ने कितनी मेहनत से गोपी को सवार करवाया, मगर सारी मेहनत वहाँ ज़ाया हो गई। जब चंद कदम ऊँट चला, भाई की लाश देखी, जनाबे ज़ैनब ने खुद को गिरा। दूसरी बीवी जो पीछे गिरी वो असगर की माँ रुबा थी। जनाबे ज़ैनब ने जब लाश की हालत देखी ना तड़प के कहती, हलंता क्या तू ही मेरा भाई हुसैन? वो जो खुशबू से पहचान लेती थी मदीने की तरफ रुक करके कहती, ना ना क्या यही आपका बेटा हुसैन? वो जिसे कांधों पे सवार करते थे टुकड़ों में बदल चुका है या रसूल अल्लाह। और जनाब अलअसगर की माँ ने तो कलेजा हिला दिया करबला का। एक मरतबा तड़प के कहती, मेरे सैयद मेरे सरदार, असगर की माँ पे बड़ा मुश्किल वक्त है, आपकी लाश को इस आलम में धूप में देखना, काश मेरे सर पे चादर होती मैं आपकी लाश का पर्दा बना देती, और कुछ नहीं हो सकता, अगर मेरे हाथ खुले होते मैं हालत कैद में ना होती, मैं पास की बस्तियों में चली जाती, जो बन पड़ता मैं आपको कफना के जाती, ऐसे धूप में आपका लाशा छोड़ कर ना जाती, पर इस बेमां ये बेसहारा बेकसमान के वादा आपसे है, जब तक जिंदा रहूँगी कभी छाँव में ना बैठूँ, आपकी प्यासी शहादत की कसम कभी ठंडा पानी ना पीऊंगी। बस दोस्तों इसके बाद दोबारा सवार कर अब जो काफिला चला और चला नहीं, चलने पे माजर भगाया गया काफिला, ये काफिला भगाया गया था और इस आलम में भगाया गया था। अब खुद चश्मे तसव्वुर से सोचे, जब माएँ पुश्त नाका पे बैठी हों और हाथ पसे गर्दन बंधे हुए हैं, छोटे छोटे बच्चों ने माओं की गर्दनों में हाथ मायल किए, अब जब भागा है ना काफिला, भागा इनाम का लालच था लहीनों को, चाहते थे फौरन पहुंचे इब्ने ज़ियाद, जब भगाया है ना नन्हे नन्हे बच्चे जमीन पे आके बैठे। कभी काफिला रोकर आज भी जाओ करबला से कूफा, छोटे छोटे मजार बने हुए हैं, ये उन्हीं बच्चों की यादगारें हैं। मैं बेबस माएँ पलट देखती थी ऊँटों के पाँवों के नीचे अपने बच्चे आ रहे, रो कर कहती थी, जा अली अकबर का सदका, जा अली असगर का सदका। बस एक वक्त आया कि कयामत हो, एक वक्त आया कयामत, और ये वो कयामत है जो जनाब सकीना ने खुद भी सुनाई है। जब पहुंची ना शाम के दरबार में, एक मरतबा 9 गले एक रस्सी के अंदर पिरोए हुए थे, शिमरे लई ने एक एक को देखा, उसका सबसे छोटी कैदन पे निगाह पड़ी, उसने कहा, तुम्हारा नाम क्या है? सकीना बोली कुछ नहीं। उसने फिर पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? सकीना बोली कुछ नहीं। हुक्मरान था, लईन था, फासिक था, गुस्से में इशारा किया कि नेजा बरदार को, वो आगे बढ़ने लगा। सैयद सज्जाद वहां से तड़प के बोल उठे, जालिम रुक जा, मेरी बहन बोलने की कोशिश करती है, रस्सी इतनी सख्ती से बंध रही है कि आवाज ही बरामद नहीं होती। सैयद सज्जाद को इजाजत मिली, आगे बढ़े, रस्सी थी देखी, उसने फिर पूछा, तुम्हारा नाम क्या? अब सकीना ने थाड़े मार कर रोना शुरू किया, बार बार वो पूछ रहे, बीबी रोती है। उसने कहा, मैं तुम पे जुल्म तो नहीं कर रहा हूँ, सवाल ही कर रहा हूँ, जरा गैर जा हया देखिएगा, सोचिएगा, जुमला सुने सकीना का और जनाब ज़ैनब की आलम देखिएगा वो क्या हो। सकीना रो कर कहती, इससे बड़ा भी कोई जुल्म होगा? हो हुसैन की बेटी और शराबी मुखातिब बना रहा। अल्लाह जाने सकीना की हया का ये आलम है, अली और बतूल की बेटी कैसे शराबियों में खुतबे पढ़ती।
एक मतलब पूछा, अच्छा बताओ तुझसे जब से तुम्हारा बाबा मारा गया तो फिर क्या मुश्किलें आई हैं। सकीना रो करती, जजीन सुन, जब से मेरा बाबा मारा गया है ना, मुझ पे छोटी तरीन मुसीबत ये आई है, जब से बाबा मारा गया अब तक मैं सो ही नहीं सका। फिर बीबी ने बताया, जब 11 मुहर्रम को काफिला भगाया गया ना, मेरे हिस्से में इतना लागर और कमज़ोर ऊँट आया, जो चंद कदम चलता था चल के गिर जाता था, मैं मुंह के बल आकर जमीन पे गिरती थी। फिर मैं घबरा गई सवार होने से, मैंने साथ साथ भागना शुरू कर दिया। मैं भूखी थी, मैं प्यासी थी, मैं बार बार गिरती थी। बीबी ने फांसी की तरफ इशारा किया, ये रेजिन ने कैसे मुझे ताजिया में मार मार के भगाता। बस दोस्तों, ऐसा ही एक लम्हा आया, सकीना गिरी और फिर उठ नहीं सकी, काफला भागता चला गया। जनाबे ज़ैनब ने पलट कर देखा, हुसैन के सीने का तावीज गिर गया है, काफिला रुकता नहीं है। बीबी ने अजब काम किया, बीबी ने खुद को भागते ऊंट से जमीन पर गिरा दिया। नहीं नहीं, आपने सुन लिया, आपने गौर नहीं किया, मुझे ईमान से बताना, 55 साल की जनाबे ज़ैनब है, हाथ पसे गर्दन बंधे हैं, ऊंट की ऊंचाई से बीबी कैसे जमीन पे आई है। एक ही बात समझ में आती है, जैसे बाजू कटा के फरात के किनारे भागते घोड़े से गाजी जमीन पे आया हो, ऐसे बीबी जमीन। जब बीबी जमीन पे आई, मजबूरी बन गई, काफला रोक लिया, ताजियाने मारे, सवार होकर बिल्कुल नहीं होती जब तक हमारी बच्ची को लाया नहीं जाए। आखिर सालिम मजबूर हुआ, रस्सियां खोली, जा बीबी अपनी बच्ची को उठा कर ला। बीबी पीछे जंगल में आई जहां सकीना गिरी थी, एक अजीब ही मंजर देखा, वो सकीना जो जब से यतीम हुई है तमाचे ही पड़े, वो सकीना जिस पे किसी ने रहम नहीं किया, देखा किसी ज़ईफ़ा ने अपनी गोद में था और उसे प्यार करती चली जा रही है, और वो सकीना जिसे किसी ने अभी तक प्यार नहीं किया था, जब उसे माँ का प्यार मिला ना, अब वो बिलक बिलक के रो रही है और रो रो कर बता रही, मैं आपको क्या बताऊं, जालिम खंजर चलाता रहा, मैं कहती गई जालिम ना मार, मेरा बाबा बड़ा प्यासा है, जालिमों ने हमारे खयाम जला दिए, मुझे जालिम ने तमाचे मारे, मेरे धुरों को छीन लिया गया, मेरे दामन में आग लगी। सकीना रो रो के अपने मजा, और वो आगे से झिड़कियां नहीं दे रही, वो प्यार कर रही है। जब ये आलम देखा, जनाबे ज़ैनब ने तड़प के कहा, बीबी तेरा बड़ा शुक्रिया, तूने हमारी यतीमा पे रहम किया, मैं जहरा की बेटी, मैं जहरा की बेटी तुझे जुबान देती हूँ, मैं तेरी शाफिया, मैं शरकत बनूं। जब कहना जहरा की बेटी, वो बीबी तड़प के कहती, फिर बताना किसकी बेटी, कहा जहरा की बेटी। एक मरतबा नकाब हटाया, ज़ैनब पहचान, तेरी माँ जहरा, तुझे तन्हा मैंने कब छोड़ा, मैं तेरे साथ साथ सफर कर। मातम हुसैन, मातम